सर्दी इतनी बढ़ गई थी कि सारे कबूतर के बच्चे ठंड से जम गए थे। अब कबूतर का एक भी बच्चा जिंदा नहीं बचा था। कबूतर अब अपने बच्चों को फिर से जिंदा करने की सोचता है। वह बर्फ से ढकी जमीन पर एक गड्ढा खोदता है और मरे हुए बच्चों को उसमें रख देता है। फिर कबूतर अंडों के पेड़ के पास जाता है और ढेर सारे अंडे तोड़कर टोकरी में भर लाता है। कबूतर उन अंडों को गड्ढे में डाल देता है। अगली सुबह जब कबूतर देखता है कि गड्ढे से रंग बिरंगे चूजे निकल आए हैं तो कबूतर खुशी से रोने लगता है। कबूतर के खुशी के लिए लाइक सब्सक्राइब कर दो।